आइए अब उसकी बात कर लेते हैं जहाँ से इस स्कूटर का परफॉर्मेंस निकल कर आएगा। आप समझ तो गए होंगे इसके इंजन की। दोस्तों टीवीएस ने अपने स्कूटर में 124.8 सीसी का सिंगल सिलेंडर एयर एंड फैन कूल इंजन लगा कर दिया गया है, जो कि BS6 फोर स्टॉक एंड 3 वॉल्व के साथ में बेस्ट क्वालिटी का इंजन आपको देखने को मिल जाता है। इससे इसका जो पावर और टॉर्क का जो कॉम्बिनेशन है कंपनी ने काफ़ी अच्छा रखा है, जिसकी वजह से आपको इसके माइलेज भी और राइडिंग पोर्शन भी आपको काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। इसके इंजन की मैक्सिमम पावर की तो 9.2 bhp की पावर देखने को मिलती है 7000 RPM पर, और टॉर्क की बात करें तो 10.5 Nm का हमें इसमें टॉर्क देखने को मिलता है 5500 RPM पर। पावर और टॉर्क का कॉम्बिनेशन काफ़ी प्रीमियम रखा गया है, जिसकी वजह से ये हमें माइलेज भी अच्छा प्रोवाइड कराता है। माइलेज की बात वीडियो में प्रॉपर आगे करने वाले हैं।